हे एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं बना रही हूँ कफ स्लीव वाले टॉप, जिसकी डिज़ाइन मैंने खुद क्रिएट की है। इसके लिए मैंने 3 मीटर रायॉन फैब्रिक लिया है और एम्ब्रॉयडरी मटेरियल में मैंने 3 शेड में धागा लिया है। येलो कलर में, मेहंदी ग्रीन एंड क्रीम कलर, और मैंने मीडियम साइज़ की मोती ली है। यहाँ पे मैंने टॉप को पहले कट कर लिया है। अब हम एम्ब्रॉयडरी करेंगे। प्रॉपर पैटर्न मैं आपको स्क्रीन पे दिखा देती हूँ, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अब हम सबसे पहले डाल को बनाएंगे। यहाँ पे डाल बनाने के लिए मैंने स्प्लिट स्टिच किया है। वैसे तो YouTube पे बहुत सारे एम्ब्रॉयडरी ट्यूटोरियल वीडियोस है, बट अगर आप मुझसे बेसिक एम्ब्रॉयडरी स्टिच सीखना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करो। मैं लाइव आके आपको वो एम्ब्रॉयडरी स्टिच सिखाऊंगी और कोई ना कोई एम्ब्रॉयडरी टिप्स आपको ज़रूर दूंगी। सारे डाल को हम ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे और इसको कंप्लीट करने के बाद हम फ्लावर को बनाएंगे। यहाँ पे सबसे पहले मैं फ्लावर की डॉट को बना रही हूँ। यहाँ पे मैं जो डॉट बना रही हूँ वो फ्रंच नॉट स्टिच है। फ्रंच नॉट स्टिच बनाना काफ़ी ईजी है और सिंपल भी है। इसे सिंपली धागे को एक बार निडल में फोल्ड करके नीचे की साइड से धागे को हम खींच देंगे। मैंने नॉट बनाने के लिए यहाँ पे डबल धागे का यूज किया। आप चाहें तो इसे 2 बार फोल्ड करके भी बना सकते हैं, जिससे नॉट थोड़ी बड़ी बनेगी। अगर आप बिगनर्स, तो मैं आपको एक चीज बता दूं, स्टार्टिंग में इसे बनाना काफी मुश्किल का काम है, बिकॉज नहीं समझ में आता इसे कैसे बनाएं। जब भी हम निडल में धागे को फोल्ड करके खींचने की कोशिश करते हैं तो ये नॉट खुल जाती है। तो ये सारे ट्यूटोरियल्स मैं आपको अपने लाइव में जरूर बताऊंगी कि इसे कैसे बनाना है एकदम सिंपल तरीके से। नॉट को बनाने के बाद हम फ्लावर को बनाएंगे। यहाँ पर जो मैं फ्लावर बना रही हूँ वो डेजी फ्लावर है, और ये जो स्टिच मैं कर रही हूँ ये लेजी डेजी स्टिच है। और ये स्टिच बनाना भी काफ़ी इजी है। एम्ब्रॉयडरी में ऐसे 4-5 स्टिचेस हैं जो हमें सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। इसे हम कहीं भी कोई भी डिज़ाइन में ऐड कर सकते हैं। और फ्रंच नॉट स्टिच एंड स्प्लिट स्टिच तो मोर इम्पॉर्टेंट स्टिच है। इसे हम कहीं भी किसी भी डिज़ाइन में यूज़ कर सकते हैं। फ्रंच नॉट स्टिच से हम कोई भी शेप में फ्लावर बना सकते हैं, कुछ भी इसका क्रिएट कर सकते हैं। और अगर आप ऐसे ड्रेसेस कस्टमाइज करवाना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करिए। स्क्रीन पे मैं अपना व्हाट्सएप नंबर शेयर कर देती हूँ, और डिस्क्रिप्शन में भी मेरा व्हाट्सएप लिंक है। आप मुझे डायरेक्टली वहाँ से भी मैसेज कर सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग कोई सा भी डिज़ाइन, कलर एंड फैब्रिक चूज़ कर सकते हैं, और ऑर्डर को कंप्लीट करने में मैक्सिमम 10 से 12 डेज लगेंगे। इसको कंप्लीट करने के बाद हम दूसरे फ्लावर को बना लेंगे। यहाँ पे मैंने येलो नॉट में क्रीम कलर के धागे से फ्लावर की लीव्स को बनाया है, और क्रीम कलर के धागे में येलो कलर के फ्लावर लीव को बनाया है।
फ्लावर को कंप्लीट करने के बाद मैं यहाँ पे कुछ नॉट बना रही हूँ, जिसके लिए मैंने दोनों धागे को मिक्स किया है और इसे धागे को फोल्ड करके हम थोड़ा सी कर्ल कर लेंगे, जिससे दोनों धागा मिक्स होके एक शेड में आ जाए। इसको कंप्लीट करने के बाद हम थोड़ी थोड़ी गैपिंग पे हम निशान लगा लेंगे लीफ बनाने के लिए। लीफ भी मैं लेसी ड्रेसी स्टिच से बना रही हूँ। लेसी ड्रेसी की स्टिच मैं यहाँ पे 7 स्टिच कर रही हूँ, जो एक बीच में रहेगी और 3 साइड में। नेक पैटर्न को रेडी करने के बाद हम स्लीव को रेडी करेंगे। यहाँ पे मैं स्लीव पे 2 इंच की गैपिंग पे निशान लगा रही हूँ। 2 इंच की गैपिंग हम स्टिचिंग के लिए छोड़ देंगे, उसके बाद एम्ब्रॉयडरी करना स्टार्ट करेंगे। स्लीव पे मैं छोटे छोटे फ्लावर्स बना रही हूँ, फ्रेंच नॉट वाले फ्लावर्स, जिसके लिए मैंने 2-2 इंच की गैपिंग रखी है। अब इसके बाद मैं 2.5 इंच की गैपिंग रख रही हूँ और सेम उसी प्रोसेस से हम 2-2 इंच की गैपिंग पे निशान लगा लेंगे। दोनों फ्लावर के बीच में हम फ्लावर को रखेंगे। फ्लावर को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने बीच में एक मोती को ऐड किया है, फिर साइड में हम नॉट को बनाएंगे। यहाँ पे मैंने टोटल 6 नॉट को बनाया है। और अब हम फ्लावर के ऊपर लेजी डेजी स्टिच से लीफ को बनाएंगे। यहाँ पे मैंने 2 लीफ बनाई है और जिसका शेप ऊपर की तरफ रहेगा। स्लीव में मैंने टोटल 6 लाइन बनाई हुई है, जिसमें 3 लाइन येलो फ्लावर की है और 3 लाइन क्रीम कलर के फ्लावर की। पहले हम येलो कलर के फ्लावर को बनाएंगे, उसके बाद क्रीम कलर, फिर येलो, फिर क्रीम, ऐसे ही करके हम स्लीव को रेडी कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने स्लीव के कफ को रेडी किया है, जिसके अंदर मैंने 4 फ्लावर को बनाया है, 2 येलो फ्लावर्स और 2 क्रीम कलर के फ्लावर्स। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो और आपको अच्छे से समझ में भी आया हो। मैंने कम से कम टाइम में पूरी वीडियो को कवर करने की कोशिश की है। सो बाय, अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू डिज़ाइन के साथ।